घने जंगल के हृदय में एक विशाल पेड़ एक जंगली मधुमक्खी के छत्ते की रक्षा करता है, जिसका सुनहरा खजाना उन सभी को लुभाता है जो पास आने का साहस करते हैं। एक सूर्य पक्षी मधुमक्खी के छत्ते के चारों ओर नृत्य करता है। एक छोटा सा गहना मीठे अमृत की तलाश में फड़फड़ाता है। नीचे भोलू भालू बैठा है। उसकी निगाहें इनाम पर टिकी हैं। उसकी आंखों में शरारत का मौन वादा है। मधुमक्खियां अपने सुनहरे भंडार के भयंकर रक्षक भोलू के प्रयासों को विफल कर देती हैं। उनकी भिनभिनाहट एक चेतावनी है। निराश लेकिन हतोत्साहित नहीं, भोलू अपनी अगली चाल की साजिश रचता है। एक चालाक योजना उसके रोएंदार दिमाग में आकार ले रही है। घने जंगल के हृदय में भोलू का पंजा लुभावने शहद के छत्ते के करीब पहुंचता है। अचानक मधुमक्खियों का एक झुंड फूट पड़ता है। टूनटूनी और उसके दोस्त उड़ान भरते हैं। उनकी भिनभिनाहट गुस्से का एक कोरस है। घबराहट से भोला भागने के लिए मुड़ता है। उसके पीछे लगातार झुंड लगा हुआ है। वह चिल्लाता है, मुझे बचाओ। उसकी आवाज जंगल की विशालता में खो जाती है, क्योंकि वह हताशा से भागने की कोशिश करता है। मधुमक्खियां लगातार भोलू का पीछा करती हैं। उनकी भिनभिनाहट तेज होती जाती है, क्योंकि वे करीब आती हैं। सांस लेने के लिए हांफते हुए भोलू नदी के किनारे पर आ जाता है। उसकी आंखें डर से पीछे की ओर घूम रही हैं। वह टुनटुनी और उसके अथक झुंड को करीब आते देखता है। उनकी भिनभिनाहट तेज हो रही है। भोलू की आंखों में एक शरारती चमक जगमगाती है। वह नदी के ठंडे आलिंगन में कूद जाता है। गुस्से में भरी मधुमक्खियां पानी के किनारे पर रुक जाती हैं। उनकी भिनभिनाहट कुंठापूर्ण क्रोध का एक संगीत है, पराजित और टपकता हुआ। भोलू किनारे पर बैठता है। असफलता का दंश उसके चेहरे पर छाया हुआ है। मैं फिर कभी शहद चुराने की कोशिश नहीं करूंगा। टुनटुनी और उसके दोस्तों का समूह विजयी होकर ऊपर उड़ गया। उनकी भिनभिनाहट जीत का एक कोरस थी, क्योंकि वे अपने सुनहरे खजाने की रक्षा करते हैं।